हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज मी योर ब्रदर दानिश। होप करता हूँ सारे भाई बढ़िया हैं। सारे भाई बढ़िया होंगे, हम भी बहुत बढ़िया हैं। फिलहाल भाई तीनों बैठे हुए हैं। अभी लास्ट हम गए थे घूमने। कहाँ घूमने गए थे बताओ भाई पिंटू। भाई हम गए थे देहरादून, ऋषिकेश। ऋषिकेश कहाँ से आ गए? ऋषिकेश का था, मसूरी मसूरी। तो भाई हम गए थे ससधारा और अपना मसूरी कैंपटी फॉल कैंपटी वगैरह। फॉल। बट हमने व्लॉग नहीं बनाया क्योंकि हम लोग गए थे सिर्फ और सिर्फ चिल मारने। ठीक है, तो चिल मार के आ गए। बहुत मतलब गए बढ़िया, सेफ एंड साउंड वापसी आ गए मजे करके। और बाइक दिए हुए तकरीबन तकरीबन 4 दिन हो चुके हैं। मतलब आज जो है 4th डे है। तो हाँ, चोरी कह रहा है, काम निकाल लो। तो भाई इसलिए हम लोग जा रहे हैं भाई। 4 दिन हो गए हैं, मतलब आज चौथा ही दिन है। तो कल मेरे पास कॉल आ गया था, वैसे कॉल तो परसों से आ रही है कि भैया गाड़ी ले जाओ, गाड़ी ले जाओ। तो मैंने कहा हाँ भाई आऊंगा, लेके जाऊंगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नहीं लेके आ पाया। बट अब जो है जा रहे हैं हम सेफ एंड साउंड वहाँ पे अपनी बाइक लेने। अब आपको दिखाऊंगा मैं कि बाइक में क्या काम हुआ है। टेक्नीशियन से पता करेंगे नवल भाई से कि इसमें क्या क्या काम करा उन्होंने और कोई साउंड वाउंड है या नहीं। वो तो फिर आपको आगे आने वाली वीडियो में पता चल जाएगा। हाँ भाई पिंटू, तू क्या करता? देखो खाली वैसे एक पार्ट लिखवाना है जिसपे एक्सट्रीम लिखा हुआ है। सही सही। तो खड़े होते रिलेट पे मैंने उनको पैसे दे दिए, लेकिन वो पिंटू देख के थोड़ा सा वो हो गए। पिंटू देखो। अरे मेरे पास नहीं है, खुले नहीं है यार। पिंटू बोले दे जा, ये मालिक है, मालिक ये है। सीधा खोल दे, सीधा खोल दे। देख पिंटू की खोल। जान दे भाई, भाई 2-4 गालियां पड़वाओगे क्या? भाई गालियां देते गाना तो करते वो ले आई दो। अच्छा पुच्ची दे, मैंने पैसे दिए, मैंने इसको ना पुच्ची। और गेट खोल ला। ओ कह रही गेट तो खोलो भाई। पिंटू सोच। पुच्ची लायक लग रहा होंगे। हाँ लगता है, ये बात है भाई जग्गू। भाई वो मेरे अंगूठे में जो कांटा चुभा था ना, अच्छा खासा उसमें चुभा, और वो कांटा अंदर वो टूटा नहीं, मतलब वो भारी आ गया था, लेकिन ना होल कर दिया उन्होंने। तो वो दर्द कर रहा है यार, पूरी हड्डी तक में दर्द कर रहा है भाई वो। हाँ तो कांटा लगा भाई साहब ससधारा में थे हम लोग, मजे में कूदा हम। उसके अंदर ना पत्थर बहुत पड़े हुए। कितने लोग गए ससधारा में आज तक बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। बाकी जगह बहुत सही है, मतलब कोई चार्ज वार्ज कुछ नहीं है, मतलब कोई ऐसा टिकट विकेट हो वो सब फ्री है। बट वहाँ पे जो चार्जिंग है यार, वो बहुत बेतुके रेट मांगते हैं। मतलब 200 रुपये है पार्किंग चार्ज जो है, वो बहुत बुरा है भाई। 200 रुपये उन्होंने वहाँ से चार्ज कर लिए, जो कि मुझे थोड़ा ज्यादा लगा। मतलब 100 रुपये तक तो समझ में आ रहा था, 200 रुपये थोड़े ज्यादा लगे मुझे। चेक करो, 2059 रुपए का टोटल बिल आया है यहाँ पे, जिसमें हमारे बाइक का सारा काम हो गया। मतलब ऑयल हो गया, सर्विस जो भी होते हैं वो, और प्लस अंडर वारंटी काम हुआ है। तो आप ये लगा लो कि पेड सर्विस हमारी इतनी की हुई है। लेकिन अगर पार्ट ही डलते तो शायद और कम हो जाता। मैंने इसमें AMC भी लिए जो 1000-1100 रुपये पड़ती है, तो 11,000 कुछ समथिंग की पड़ती है। तो वो चीज़ है। फिलहाल यहाँ पे देख लो बिल इतना आया, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे खड़ी हुई है बाइक, देख सकते हैं। अभी जितनी बाइक खड़ी है सबकी सर्विस हो चुकी है। बस इनके जो ओनर है वो इनको लेने आएंगे, जैसे कि मैं आया हूँ। तो अपनी ब्लैक पैंथर जो एकदम ओके हो गई है, साहिल भाई ने काम करवाया। साहिल भाई कोई दिक्कत तो नहीं है, अब सब ओके हो गई? चलो ठीक है, थैंक यू सो मच यार। हैं मैं रेडी कर ली, चेक कर ली। अच्छा चलो सही है। और मेरे भाई ठीक हो आप? हाथ मिलाओ यार। सही है, ठीक है। तो भाई जो है थोड़ा सा इसका मॉपिंग वॉपिंग करेंगे, मतलब उसके बाद बाहर लेके आएंगे। फिलहाल इसका बिल ये पड़ा हुआ। चलो जगमुद्दीन साहब चलें। तो तेरा वो पार्ट का ये रहा कि भाई 850 रुपए का पार्ट है अपना। जो राइट साइड में जो एक्सट्रीम लिखा होता है ना, हाँ 850 का बता रहे हैं, और 1 हफ्ते का टाइम। जो तूने बेरहमी से तोड़ा था, मतलब वहाँ पे गिरा के करके जो टूटा था ना। हाँ सही है। तो वो कितने दिन बोल रहे हैं? 1 हफ्ता बोला, तो 1 हफ्ते के अंदर तो आ जाना। अच्छा 7-8 दिन में पता कर लो, नंबर लेके कॉल कर लेंगे। हाँ तो उन्होंने नंबर ले लिया था, मैंने नंबर उनका ले लिया ना, कॉल करके मतलब लिख लिया ना उन्होंने? हाँ हमने लिख दिया। फिर ठीक है। तो बस इसका पार्ट जो है तभी सर्विस कराने तभी आजी है ना। अभी आ जाऊंगा। सही है। तो बस भाई बाइक बाहर, तो अभी क्या है, बाइक अंदर से बाहर आ रही है। फटाफट से इसको लेके चलते हैं और आपको बताते हैं रिजल्ट्स कि भाई कैसे आ रहे हैं कैसे नहीं। तुम बैठो गाड़ी में, स्टार्ट करो।
भाई यहाँ पर जो है ना हम यहाँ पे चेक करवा रहे हैं किसी भी कंपनी की गाड़ी को। हाँ, कोई भी कंपनी की BS6 कंप्लाइंट गाड़ी होनी चाहिए, वो यहाँ हो जाएगी। क्योंकि BS6 गाड़ियाँ जो होती है ना वो बाहर सही से मतलब पोल्यूशन उनका हो नहीं पाता है, इस वजह से यहाँ पे लेके आओ। ओखला में ARC में तो कर देंगे भैया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। फिलहाल हम चेक करवा रहे हैं कि हमारी बाइक का अभी ख़त्म हुआ है या नहीं हुआ है, तो वो चेक कर लेंगे, पहले ये लॉगिन कर लें। मुझे ऐसा लग रहा है कि यार 1 साल तो ऑलमोस्ट हो गया है बाइक को, मतलब इस टाइम पे हम लद्दाख में थे तो शायद ख़त्म हो सकता है। कंपनी से ना आपको नई गाड़ी के साथ बाई डिफॉल्ट 1 साल का मिलता है, तो अभी मैं बस क्रॉस चेक कराने के लिए चेक करवा रहा हूँ कि भैया अभी खत्म हुआ है या नहीं। खत्म हो गया होगा तो करा लेंगे, नहीं खत्म हुआ होगा तो फिर बाद में करा लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपना ही है सब कुछ। खत्म हो गया, हाँ अप्रैल में खत्म हो गया, 29 तारीख को है। अपनी बाइक का जो पॉल्यूशन है वो खत्म हो चुका है। इंश्योरेंस तो 5 साल का मिलता ही है, 1 साल का मतलब मिलता है 0 डेट वाला, और 3-4 साल का मिलता है वाला क्या बोलते हैं, क्या बाइक है का वहाँ है ना। हाँ तो अभी वो पॉल्यूशन ही लगा दें हो चुकी है एकदम रेडी जाने के लिए। बस भाई बस छोड़ दो। अभी क्या है, बस इसको लेके निकलते हैं बाहर। सारे काम हो गए, POC हो गया 1 साल का, 95 रुपीज़ में पूरा 1 साल का हो गया। पेट्रोल इसमें 2 पॉइंट है, हाँ सही है। पॉलिश भी हो गई इस पर, मतलब पॉलिश तो खैर पहले की वर्षी खाली भाई ने कपड़ा मारा है। आवाज़ पहले से कम लग रही है। हाँ चलो पहले घड़ी उठाओगे फिर खाने जाओगे ना। अच्छा पहले, हाँ तो तुम यहाँ से बैठ, मेरे पीछे चल, मेरे पीछे। तो गाड़ी तो भाई हो गई एकदम ओके। अभी तो पता नहीं चलेगा, लेकिन आने वाले दिन में बस अभी आ चुका है। देखो थंडरस्टॉर्म, मतलब मौसम जो है ना गड़बड़ा गया है भाई। क्यों? क्योंकि एक्सट्रीम जो है हमारी एक्सट्रीम लेवल अभी परफॉर्म करने वाली है। चेक करते हैं बाहर इसको रोड पे ले जाके भाई कैसा खैंचा मारी कैसा नहीं। क्योंकि मेरे जो GoPro है ना इसकी बैटरी बिल्कुल डाउन पे हो गई है, बिल्कुल डाउन पे से बोलते हैं ना, डाउन मतलब 10% के आसपास बैटरी है इसमें, कभी भी बैटरी खत्म हो सकती है। तो ज़्यादा लंबा मोटर व्लॉग तो नहीं कर पाऊँगा, बट हाँ ये है कि मैं खैंचा मार के चेक कर लेता हूँ कि सही है कि नहीं, ब्रेक ओके है ना। सर्विस सेंटर, हाँ सर्विस कराई थी और थोड़ा सा वॉल बदलवाएं इसके, हाँ और तो बढ़िया सही है। तो भाई मौसम बहुत ख़राब हो रहा है, खैंचा मैंने मारा नहीं, मैंने क्या फटाफट से पहले घर की तरफ ले लूँ, वरना एक तो बैटरी भी लो, दूसरा गीला हो जाऊँ, कोई फ़ायदा नहीं है। कार मैंने भेज दी घर की साइड, देखो कितनी तेज़ थंडरस्टॉर्म आ रहा है। बाकी बाइक चलने में अच्छी है, इसके लिए ना एक सेपरेट व्लॉग बनाऊँगा जिसमें मैं मोटो व्लॉग बढ़िया वाला करूँगा, इसमें बाइक चलाऊँगा बढ़िया, हाइपर राइड करेंगे, तब बताऊंगा आपको बाइक चलने में कैसी है। बाकी फ़िलहाल जो मैं फील कर पा रहा हूँ एकदम कसी हुई फील हो रही है, जैसे नई गाड़ी चलती है ना सेम वैसी फील हो रही है। हर चीज़ में बड़े चल रही है माशाल्लाह से, बट खैंचा मारेंगे तो अलग चीज़ है। और खैंचा मारने का जो गाड़ी गर्म होगी और उसके बाद जो आवाज़ आएगी वो चेक करके आपको बताऊँगा भाई काम एकदम ओके हुआ है या नहीं, ठीक है ना। ये चीज़ है, फ़िलहाल रोड खाली है, ये चेक करो। मट्टी बहुत उड़ रही है ना, मैंने क्या कोई फ़ायदा नहीं है अभी मोटो व्लॉग करके वैसा वाला, प्लस बैटरी भी डाउन है इसकी, कभी भी बंद हो जाएगा, तो इसलिए मैंने कहा छोड़ो बाद में करते हैं। ये आ गई गाड़ी। चलो फिर ये वाली वीडियो पे एंड करता हूँ। चलिए तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, लव यू ऑल, राइड हार्ड, राइड सेफ, बड़ों की इज्जत करो, खुश रहो, बाय बाय।